साला कर क्या रहा है यहाँ पे? कुछ तो गड़बड़ है भैया। अबे इसमें तो ताला लगा है बे। अंदर कैसे जाएंगे? हमको क्या पता। और अभी तो रुको। हाँ एक काम कर, बीड़ी जला। बीड़ी जल गया बॉस। और अभी तो रुको, क्लाइमेक्स अभी बाकी। अब एक काम करो, 5 मिनट के अंदर पूरे घर का माल साफ कर दो। ओके बॉस। साला तुमको बोले हैं चोरी करने के लिए, पूरे घर में मुजरा कर रहे हो। बाप रे! क्लाइमेक्स अभी बाकी। अरे देवा! तू कौन है बे? हमारे घर में चोरी कर रहा है? आज तो तुमको मार ही डालेंगे। भैया मारने से पहले हमको एक बीड़ी पिला दीजिए, बहुत मेहरबानी होगी। ये गड़बड़ है बाबा। बहुत बहुत धन्यवाद भैया। साइकिल पर बैठ जाएं। बैठ जाओ। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है।